Yes, students. We were on the chapter we had started before vacations. We had started the chapter of principles of inheritance and variations, right? And we completed about the genetic disorders, chromosomal disorders. We have already completed one topic which was left from that chapter. That was the chromosomal theory of inheritance. So we are to deal with this topic today. That is a chromosomal theory of inheritance. As the name is saying, that is a chromosomal theory of inheritance. So here are the two things which are linked together. One is the study of the chromosomes, and another is the study of the inheritance. Inheritance is already studied by Mendel, right? So here is basically, there was a problem when Mendel, he studied for his all the laws of this inheritance. He performed certain experiments, and he actually did all his work in somewhere in 18s, like in 1855, Mendel had already provided the information, or you can say not provided information, but Mendel had already worked on the pattern of inheritances and all the process and everything that he has done. So that was nearly by the year 1865. But he was not known for many years. His work was not known for many years. That is, till 1900, his work was all silent, right? We were not knowing anything about his work. The people, that is at that time, they did not know anything about his work, his experiments, his laws of inheritance for so many years. Why that happened? This happened because of the lack of communications. At that time, we can consider that during 1860s, that there was the problem in communication. Whatever he has figured out, he could not provide it in the publication. He could not provide it in the form of the, you can say, verbal communications. So that is because of certain of the, you can say, there were certain of the problems related to the timings at that particular time. He could not provide his informations. But after this, when the informations were given, like the people that came to know about his work, his experiments, his contribution in the field of the genes and everything, then the people, they started working on the basis of the Mendel's work. मेंडल के काम के ऊपर ही और लोगों ने बहुत सारे उन्हें काम करना शुरू कर दिया, ठीक है? So there were certain of the peoples like D. Bryce was there, D. Bryce, Correns. These were actually the three of the scientists, that is D. Bryce, Correns, and von Teschmark. That is von Teschmark. Something like Teschmark. So this is von Teschmark, D. Bryce, and Correns. They were the three scientists, those who worked on the work of, based upon the work of the Mendel. And finally, they figured out in somewhere around 1900, they finally figured out that all this structure, that is whatever the contributions Mendel made, he said that there is a pair of factors which is responsible for the this inheritance. He also said that how that has been transmitted, the law of segregation, that during the gametogenesis they get separated, independent assortment, everything like that. But they related the terms, that is all the things, all the work done by Mendel. These people, they related this, all the things with the chromosomes, because actually they were the ones, those who have worked on the structures, how it is possible. Genes tak to abhi bhi nahi pahunche, theek hai? Mendel ne kaam kar diya, unhone bola kuch factors naam ki cheeze hoti hain jo aage leke jati hain inheritance karti, lekin jab in logo ne kaam kiya to unke time pe thodi si advancement aa chuki thi, technology mein inventions ho chuki thi, microscopes wagera ki jo inventions hai wo ho chuki thi, jiski wajah se they could find out some of the extra structures related to the one which is given from parents to offspring, and those structures were called as chromosomes, theek hai? तो ये क्रोमोसोम्स हमारे पास यहाँ से स्टार्ट हुआ, क्रोमोसोम्स का कंसेप्ट जो है स्टार्ट हुआ, एंड देन द स्टडीज कंटिन्यूड। उसके बाद स्टडीज और कंटिन्यू होती गई, उन्होंने देखा कि कुछ कलर्ड बॉडीज हैं जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जाती हैं और यही सारी इंफॉर्मेशन लेके जाती है, तो हो सकता है जिन फैक्टर्स की बात मेंडल कर रहे हैं वो ऐसे ही कुछ क्रोमोसोम्स के साथ यहाँ तो रिलेटेड है वो, या वो यही है, ठीक है? तो ये कंसेप्ट अभी तक यहाँ पे कुछ मिलता जुलता सा कंसेप्ट जो है वो बना, लेकिन इसके बाद और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होते गए क्रोमोसोम्स पे। एक और चीज, जब आप लोगों ने क्रोमोसोम्स पढ़े थे, इफ यू रिमेम्बर,
last year in your 11th you studied the chromosomes in the chapter of cell division. Cell division में आपने पढ़ा, cell division आपको याद है, उसमें हमने पढ़ा था there are different of the phases और different phases में if you can recall after metaphase there is an anaphase. ठीक है, metaphase तक क्या होता था कि सारे chromosomes जो हैं वो cell में metaphasic plate पे आके लग जाते, arrange हो जाते, ऐसे ही था. ठीक है, all the chromosomes get arranged like this, but what made them move in the offsprings was the anaphase, है ना? तो chromosomes का ही concept है वो भी. तो एनाफेज के टाइम पे दैट विच इज बेसिकली ऑफ एनाफेज वन जो हम ज्यादा बात करते हैं, तो दैट इज मीओसिस, क्योंकि रिप्रोडक्शन में या मीट्स फॉर्मेशन के टाइम पे मीओसिस काम में आती है, प्लस वन में पढ़ा आपने. ठीक है, तो यहाँ पे जो क्रोमोजोम्स आए हमारे पास देवर द क्रोमोजोम्स, क्योंकि एनाफेज वन है तो क्रोमोजोम पूरा होगा. बच्चे ये अभी भी आपका पार्ट है आपके प्रैक्टिकल का, तो सेल डिविजन भूलनी नहीं है. ठीक है, बिकॉज द क्रोमोसोम्स आर कंप्लीट, इट इज एनाफेज वन. ओके, सो दिस इज हाउ द क्रोमोसोम्स आर बीइंग सेग्रीगेटेड. यू कैन सी सेग्रीगेशन. सेग्रीगेशन कैसे हुई, क्रोमोसोम सेग्रीगेट हो गए. पहले चार थे इकट्ठे थे, तो चार थे यहाँ पे तो वो इकट्ठे थे. सॉरी, इफ इट इज मेटाफेज वन देन इट विल बी ऑन टू प्लेट्स. ठीक है, लाइक दिस, है ना? तो चार क्रोमोसोम थे एज अ टोटल, लेकिन जब एनाफेज वन में गया तो टू एंड टू ऑन द पोल्स सेग्रीगेशन हो गई, सेपरेशन हो गई. वो सेपरेशन और जो मेंडल ने कहा था जो फैक्टर्स हैं वो सेपरेट हो जाते हैं ड्यूरिंग द गैमेट फॉर्मेशन, ये कुछ मिलते जुलते से काम लग रहे हैं, है ना? तो फैक्टर्स यहाँ पे, यहाँ जीन्स जो मॉडर्न टेक्सोनॉमी सॉरी मॉडर्न जेनेटिक्स में आया जीन वर्ड, वो और क्रोमोजोम कुछ हद तक रिलेटेड से नजर आ रहे थे अभी तक के लिए. कुछ हद तक ये सारे काम एक जैसे नजर आ रहे थे. इन्होंने इनहेरिटेंस बताया, इन्होंने क्रोमोसोम्स को स्टडी किया, इन्होंने बोला कि जीन्स की वजह से, फैक्टर्स की वजह से आगे इनहेरिटेंस हो रही है, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में करेक्टर जाते हैं. ये सब बोल रहे थे कि क्रोमोसोम्स एक ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो ये भी सेग्रीगेट होते हैं, सेल डिविजन. इन्होंने क्रोमोसोम भी पढ़ा था प्लस सेल डिविजन भी पढ़ा था. ठीक है, दोनों चीजें नोटिस की थी ये तीनों लोगों ने, क्योंकि उस टाइम पे माइक्रोस्कोप्स की अवेलेबिलिटी हो गई थी. ठीक है, तो इन्होंने सेल डिवीजन भी नोटिस किया, सेल डिवीजन में भी देखा कि सेग्रीगेशन भी हो रहा है, आगे ऑफस्प्रिंग में भी जाएंगे, करेक्टर्स भी जा रहे हैं, ऑफस्प्रिंग्स को करेक्टर्स भी मिल रहे हैं. तो ये सारी चीजें एक साथ मिलती जुलती सी नजर आई. एंड फाइनली द वर्क वॉज डन बाय टी एच मॉर्गन, जिन्होंने क्या किया, इन दोनों चीजों को इकट्ठा कर दिया. दैट इज बेस्ड अपॉन द एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन. ये सारी जो चीजें आई हमारे पास, वेरिफिकेशन आई, उन्होंने क्या किया, अपनी तरफ से और कंसेप्ट उठा लिया और लगा दिया ड्रोसोफिला मिलानोगैस्टर के ऊपर. किसने किया ये, दैट इज मिलानोगैस्टर के ऊपर बाद में काम होना शुरू हो गया, सॉरी, बाय अ पर्सन दैट इज टी एच मॉर्गन, थॉमस हंट मॉर्गन. ठीक है, थॉमस हंट मॉर्गन ने ये सारा काम किया ड्रोसोफिला मिलानोगैस्टर पर. अब यहाँ ये क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस कुछ मिलती जुलती सी समझ आ रही थी. फैक्टर्स आर समवेयर रिलेटेड टू क्रोमोसोम्स दैट विच आर पॉसिबली गिविंग द करेक्टर्स टू द नेक्स्ट जनरेशन. ठीक है, तो इनको दोनों कंसेप्ट को मिला रही है, दोनों कंसेप्ट, एक कंसेप्ट किसका, इनहेरिटेंस का, दूसरा कंसेप्ट क्रोमोसोम की स्टडी का. तो क्रोमोसोम की स्टडी प्लस इनहेरिटेंस, इन दोनों को मिला दिया तो हमारे पास बना एक थ्योरी जिसका नाम है क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. वन श्योर शॉर्ट you can say person you can't be regarded with this particular theory. आप एक बंदे के ऊपर नाम नहीं दे सकते. तो ये सबकी contribution मिली जुली सी थी. लेकिन हाँ, ड्रोसोफिला के ऊपर जो experimental proofs के साथ हमारे पास ये inheritance के patterns check हुए, finally after chromosomal theory it was made by T.H. Mold. Okay, so this was actually ये जो सारा इकट्ठा करने का जो काम है वो हम दे सकते हैं सटन एंड बॉवरी के ऊपर. सटन एंड बॉवरी वर द टू पर्सन्स जिन्होंने एक्चुअली इन दोनों कंसेप्ट को इकट्ठा किया, मेंडल के कंसेप्ट को और क्रोमोसोम्स के कंसेप्ट को, एंड फाइनली दे गेव दिस टर्म दैट इज क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस. ठीक है, सो उन्होंने इकट्ठा कर दिया, उन्होंने ये सारा कंसेप्ट इकट्ठा करके लगा दिया. सटन ने एक्चुअली इसको कंबाइन कर दिया कि ऐसा है, क्रोमोसोम के ऊपर कुछ जीन्स होती हैं जिसकी वजह से आगे ये ट्रांसमिट हो रहा है टुवर्ड्स द ऑफस्प्रिंग्स. ठीक है,
तो ये कंसेप्ट हमारे सामने आया. एंड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. पीएच मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर ही क्यों चॉइस किया? व्हाई दिस ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर ओनली, व्हाई नॉट सम अदर ऑर्गेनिजम्स? सो यू कैन राइट डाउन द पॉइंट्स फॉर दिस. एक्चुअली व्हाट इज दिस ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर? इट इज अ फ्रूट फ्लाई. बनाना फ्लाई, आपको पता है बनाना फ्लाई कौन सी होती है? यू माइट हैव सीन ऑल ऑफ यू, दैट इज बनाना फ्लाईज. बनानास के ऊपर छोटे छोटे से, बिल्कुल छोटे से पॉइंट साइज में फ्लाईज जो होती है वो रहती है यूजली बनाना के आसपास. सो दैट काइंड ऑफ द फ्रूट फ्लाई और द बनाना फ्लाई स्पेशली, दे आर टर्म्ड एज अ ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर. दे आर द टाइनी ऑर्गेनिजम्स, वेरी स्मॉल. बट इन दिस देर आर द टू ऑफ द सेक्सेस, दैट इज द मेल एंड द फीमेल ऑर्गेनिजम्स, एंड दे आर वेरी क्लियरली डिस्टिंग्विश्ड. ठीक है, तो करेक्टर्स जिसकी वजह से इसको लिया गया था, मेल एंड फीमेल जो है वो बहुत क्लियरली इनको आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं. फीमेल बड़े साइज में है और मेल छोटे साइज में होती है. देन इसके बाद इसका जो लाइफ स्पैन होता है वो बहुत ही लेस होता है, दैट इज इट हैज अप्रोक्सीमेटली अ लाइफ स्पैन ऑफ 2 weeks. ठीक है, 2 weeks लाइफ स्पैन इट हैज. देन दिस कैन ऑल्सो बी कल्चर्ड ऑन द वेरी सिंपल सिंथेटिक मीडियम. सिंपल मीडियम के ऊपर, सिंपल सिंथेटिक मीडियम मतलब बहुत ज्यादा कोई हाई फाई चीजें या बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा केमिकल्स, बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं चाहिए थी इसमें. तो इसीलिए ये क्या है, सिंपली सिंपल से कल्चर मीडियम के ऊपर इसको आप ग्रो कर सकते हो और बड़ी जल्दी से ग्रो करती है और इन वीक्स ये रिजल्ट जो है वो प्रोवाइड कर देती है. ठीक है, और सबसे पॉजिटिव पॉइंट ये था कि बिकॉज ऑफ सम ऑफ द यू कैन से मीटिंग्स, दैट इज अ फ्यू मीटिंग्स, लाइक अ सिंगल मीटिंग इज देयर, single mating is there, at that particular there is a number of the progeny is formed. ठीक है, so single mating produces number of organisms in the next progeny, you can write. Okay, so number of organisms in the next progeny, they are formed when there is a single mating, right? So because of some of these characteristics, Drosophila melanogaster was introduced in the field of genetics, and number of experiments have been done on this by T.S. Morgan. He introduced this and then continued. बहुत सारी experimentation इसके ऊपर continue होती रही. ठीक है, यहाँ तक का concept समझ आया? What is the chromosomal theory of inheritance? What was the basic of these two things and their contributions? Sutton and Bowrey joined all this concept, and then finally the contribution made by T.H. Morgan. Anybody having any question till this? After this, now, chromosomal theory of inheritance is this much. And when the Morgan's work that started, he also provided, he and his team, they worked on the certain of the experiments as Mendel was doing for the next progenies. है ना, जैसे उन्होंने काम किया मेंडल ने अगली अगली progeny के लिए, वैसे ही इन्होंने भी बहुत सारा काम किया मॉर्गन ने. मॉर्गन के साथ उसकी पूरी टीम थी, उन्होंने सारा काम किया. एंड दे फाइनली वर्कड ऑन वन न्यू कंसेप्ट, दैट इज लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन. हाउ दे प्रोवाइडेड दिस कंसेप्ट बेसिकली, व्हाट इज लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन. व्हेन ही वाज स्टडिंग हिज एक्सपेरिमेंट्स ऑन द थिंग्स लाइक इनहेरिटेंस पैटर्न्स एंड एवरीथिंग, ही केम टू वन ऑब्जर्वेशन दैट when the two of the chromosomes, let's say this is one chromosome, that which is involved in the pairing, this is a homologous pair of chromosome. आपको पता है ना, homologous pair of chromosome में exchange भी हो जाता है materials में. ठीक है, so यहाँ पे उन्होंने क्या किया कि जो भी chromosomes pairing में involved हैं, अगर तो parental chromosome के ऊपर, parental means ये अपने ही ऊपर genes, अलग अलग दो तरह की genes को associate कर रहा है, and if there is a lesser distance in between, there is a lesser distance in between the two of the genes, let's say this is one gene, this is another gene, theek hai, koi A aur E naam ki genes maine rakhi hai, just a hypothetical example. So do genes koi bhi present hain chromosome ke upar, homologous chromosome pair mein, homologous sites pe, site kya hota hai, matlab same dusra jo chromosome hoga, if it is a homologous pair,
then it will be having at the same site, this will be also carrying the E gene, this will be also carrying at the same site A gene. So this is a homologous pair, and at the homologous sites, they are carrying their genes. The concept is that if there is a lesser of the distance in between the two, जैसे दो जीन्स के बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस है, इफ देयर इज लेसर ऑफ द डिस्टेंस देयर इज वेरी लेस पॉसिबिलिटी ऑफ द रिकॉम्बिनेशन, वी कॉल सच जीन्स एज द लिंक्ड जीन्स। ठीक है, जिनमें डिस्टेंसिंग कम होता है, जिनमें रिकॉम्बिनेशन की पॉसिबिलिटी भी कम पड़ती है, तो वहां पे हम इन जीन्स को कहेंगे लिंक्ड जीन्स, और ये होती है लिंकेज। ठीक है, लिंकेज इसको कहते हैं। अब आप याद करो, आपको मेंडल में हमने क्रॉस में करवाया था, गाय हाइब्रिड क्रॉस में करवाया था, दैट देयर इज बिकॉज आई एम टॉकिंग अबाउट द होमोलोगस क्रोमोसोम्स एंड एवरीथिंग। सो डाय हाइब्रिड क्रॉस में आपको करवाया था, इफ यू रिमेम्बर, द फिनोटिपिक रेशियो कम्स आउट टू बी 9331, है ना। तो जब ये लिंक्ड जीन्स वाले क्रोमोसोम्स के साथ इन्होंने ये सारा वर्कआउट किया, एक्सपेरिमेंट निकाला, तो वहां 9331 नहीं था एग्जैक्ट, वो थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड वे में हमारे पास रेशियो जो है वो प्रोवाइड हुआ। तभी उनके माइंड में आया कि दिस इज अनदर कंसेप्ट दैट ऑफ द लिंकेज। ठीक है, तभी ये कंसेप्ट प्रोवाइड किया गया ना, क्योंकि कंसेप्ट क्या था कि अदरवाइज तो ठीक है कि क्रोमोसोम है, उसकी इनहेरिटेंस हो जानी है, आगे जीन्स जा रही है, ओके। लेकिन जब जीन्स प्रोवाइडेड इस तरह से हैं कि वो बहुत पास पास पड़ी हैं, तो लिंकेज ज्यादा होगी, रिकॉम्बिनेशन कम की पॉसिबिलिटी होगी। ठीक है, तो रिकॉम्बिनेशन की पॉसिबिलिटी क्या है, कम होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन ऑन द अदर हैंड, इफ वी से दैट देयर इज अ क्रोमोसोम, दिस इज अनदर टाइप, ठीक है, अलग है। सो एक क्रोमोसोम है, लेकिन उसके ऊपर कोई जीन है लाइक बी एंड सी, ठीक है, एंड दे आर फार लोकेटेड, ठीक है, दे आर फार लोकेटेड ऑन द सेम पैरेंटल क्रोमोसोम, एक ही क्रोमोसोम के ऊपर फार लोकेटेड, दूर दूर है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है क्रॉसिंग ओवर ज्यादा होने की। ठीक है, रिकॉम्बिनेशन होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। जब जीन्स लिंकेज कम होती है तो रिकॉम्बिनेशन बढ़ जाती है। सो ये दोनों चीजों को कैसे उन्होंने प्रोवाइड किया, लिंकेज ज्यादा है तो रिकॉम्बिनेशन कम है, लिंकेज कम होगा तो रिकॉम्बिनेशन का पॉसिबिलिटी ज्यादा हो जाए, ये चीज याद रखना। ये कैसे किया, वो उन्होंने किया विद द हेल्प ऑफ वन क्रॉस, राइट। एनी डाउट टिल दिस? नाउ विल बी कंस्ट्रक्टिंग द क्रॉस दैट मॉर्गन हैज प्रोवाइडेड, एंड he had made a cross taking the two examples, that is yellow and white eyed, yellow colored organism with a white eyed structure, white eyes, right, with its wild variety, wild type ke sath cross karwaya, wild variety was having the brown body and the red eyes, ठीक है, ब्राउन वॉज द बॉडी एंड द आईज वर रेड। ठीक है, तो इसीलिए आप कलर में कॉम्बिनेशन नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, ब्राउन एंड रेड नहीं भी लिखेंगे, येलो व्हाइट को वाइट टाइप के साथ क्रॉस करवाना है। तो अब हमने क्या किया, यहाँ पे दो क्रोमोसोम्स पहले हमने रिप्रेजेंट किए, द वन इन विच येलो एंड वाइट, ठीक है, वाई एंड डब्ल्यू, इज इट विजिबल, वाई एंड डब्ल्यू, येलो एंड वाइट जो है हमने दो जीन्स ले लिए इसमें, दैट विच कोड्स फॉर द येलो एंड व्हाइट, येलो बॉडी एंड व्हाइट आईज कलरेशन, एंड दे आर लोकेटेड वेरी नियर बाय, सो व्हेन देयर इज डिस्टेंस इज लेस देन देयर विल बी रिकॉम्बिनेशन पॉसिबिलिटी लेस। ठीक है, वाइल्ड वैरायटी लिया, मेल जो है ये मेल है वाइल्ड वैरायटी का, और फीमेल लिया हमने नॉर्मल करेक्टर्स का, तो सेम वे में ही उसके भी क्रोमोसोम्स होंगे, क्रोमोसोम के ऊपर सेम ही होगा, लेकिन उसमें म्यूटेटेड वैरायटी है, म्यूटेटेड वैरायटी है ना, तभी तो वाइल्ड है। ठीक है, तो हमने इनको रिप्रेजेंट कर दिया विद वाई प्लस एंड डब्ल्यू प्लस, एंड बिकॉज इट इज अ मेल तो दूसरा क्रोमोसोम जो होगा वो वाई क्रोमोसोम होगा, एंड वाई क्रोमोसोम इज अ हुक्ड क्रोमोसोम, इस शेप का होगा। ठीक है, नाउ आफ्टर दिस व्हेन द टू पेरेंट्स आर क्रॉस्ड, व्हाट इज गोइंग टू बी द नेक्स्ट स्टेप, this is the parental generation, next will be the gametes, so gametes here it will be yw, here it will be y plus w plus and this y chromosome, hai na, to jab apne iska f1, I am directly going to make the f1 generation after the parental generation as it is done in your books, taki aapko clear rahe ki humne yahan pe kya kiya hai, wo book wala main aapko same mein bata rahi hu, kyunki book mein thoda confusing hai,
आप इसको समझ लोगे और बुक से कोरिलेट कर लोगे, देन यू विल गेट द लिंक. ओके, देन यू कैन अंडरस्टैंड इट इजीली. राइट, दिस इज अ पैरेंटल जनरेशन. नाउ द गैमेट हियर इज वाई डब्ल्यू, दोनों सेम है तो वाई डब्ल्यू इज अ गैमेट. सो एफ वन जनरेशन में वन ऑफ द ऑफस्प्रिंग विल बी हैविंग दिस वाई डब्ल्यू अलॉन्ग विद द कॉम्बिनेशन वन गैमेट फ्रॉम दिस साइड. दिस इज अनदर क्रोमोसोम बट फ्रॉम द अनदर पेरेंट एंड दैट इज वाई प्लस डब्ल्यू प्लस. ओके, क्लियर. Similarly, another combination will be YW with the male. So this is the chromosome with YW and with a male chromosome. Male chromosome is the hooked chromosome, Y wala. Okay. So this is the male chromosome. So these are the two offsprings which have been obtained during the F1 generation. This is we have getting the wild character along with the normal character. But now the male is becoming out to be a normal male. Okay, initially it was a wild variety of the male, now it is coming out to be a normal male, right? Now further after when this F1 generation is self, aage selfing karayenge, theek hai, lekin jab iski selfing karwai gayi to yahan pe humne jo notice kiya, jo Morgan ne aur uski team ne notice kiya, he found out that for the parental combinations there was a possibility, you can write down here at a side for F2, for parental combinations. Parental का मतलब क्या हुआ? जो parents के characters हैं, ठीक है? तो parents के characters में हमारे पास possibility बनेगी 98.7%. मैंने बताया क्योंकि वो पास पास है तो parental combination आने के chances ज्यादा हैं, 98%, है ना. लेकिन recombinations तो होंगी जरूर, लेकिन वेरी लेस. ठीक है, हाउ मच? इट इज अप्रोक्सीमेटली 1.3% ओनली. ठीक है, दिस इज वन केस, फर्स्ट केस. जो भी मैंने पहले डायग्राम बनाया था, फर्स्ट केस ई एंड ए वाला. ठीक है, बी एंड सी वाला हम केस टू बाद में करते हैं. सो दिस इज केस वन. ओके, नाउ इफ यू ड्रॉ आउट द गैमेट्स फ्रॉम हियर, फर्स्ट गैमेट इज दिस ओनली वाई डब्ल्यू. इट इज गोइंग टू कंबाइन विद दिस, इट इज गोइंग टू कंबाइन विद दिस, देन दिस वन विद अपर एंड लोअर वन. ठीक है, तो चार पॉसिबिलिटीज हमने बनानी है. और आपकी बुक में जो पेरेंटल हैं वो सारे एक लाइन में नीचे दिए हुए हैं, दिस वे डाउन. ठीक है, चार पेयर्स. और रिकॉम्बिनेंट्स जो हैं वो अलग दिए हैं, अलग कॉलम में. इसी वजह से सिर्फ वहां पे लेबल नहीं किया हुआ, इसी वजह से सिर्फ हमें समझ नहीं आता है जो बुक में दिया है. ठीक है, पेरेंटल कॉम्बिनेशंस बनाओ फटाफट से. क्या क्या आएंगे? फर्स्ट इज द YW, YW from here and YW from there. ठीक है, तो पहला कॉम्बिनेशन ये वाला आ गया. ठीक है, सेकेंड कॉम्बिनेशन क्या आएगा? YW का मेल क्रोमोजोम के साथ. सो दिस इज YW एंड अ हुक्ड क्रोमोजोम लाइक दिस. ओके, नीचे नीचे बने बुक में, लेकिन मैं इधर बना रही हूँ. सो द नेक्स्ट इज Y प्लस W प्लस विद YW. ओके, जहां कहीं नहीं क्लियर होगा बेटा, जहां कहीं कंफ्यूजन लगेगा, प्लीज मेरे से पूछ लेना, आई टेल यू रिगार्डिंग. ठीक है, सो दिस इज वाई एंड डब्ल्यू ऊपर लिख दो और वाई प्लस डब्ल्यू प्लस नीचे. ठीक है, वाई डब्ल्यू एंड वाई प्लस डब्ल्यू प्लस. एंड सिमिलरली दिस टू, दैट इज अगेन अ पेरेंटल इज ऑब्टेन्ड बैक. सो दीज आर ऑल द करेक्टर्स दैट आर द पेरेंटल करेक्टर्स, क्योंकि अभी हमने इसमें इंटरमिक्सिंग नहीं करा है. ठीक है, अभी हमने रिकॉम्बिनेशन दिया ही नहीं है, ये लिंक की बात कर रहे हैं, तभी तो हमने वाई डब्ल्यू पास पास ही रखे और ऐसे ही चला दिए, है ना. तो ये चार पॉसिबिलिटीज आ गई, विच इज अप्रोक्सीमेटली 98.7%. जो ऑफस्प्रिंग्स बनेंगे पूरी जनरेशन में, 98.7% चांसेस आर कि उनके अंदर पेरेंटल करेक्टर्स होंगे. ठीक है, लेकिन अब नेक्स्ट हमारे पास आते हैं रिकॉम्बिनेंट करेक्टर्स में. और रिकॉम्बिनेशन में क्या आएगा? वी आर गोइंग टू एक्सचेंज वन ऑफ दीज. जैसे अभी ये हमारे पास F1 आ गया था, अब यहाँ पे हमने एक्सचेंज कर देनी है एक जीन, वो होता है रिकॉम्बिनेशन. रिकॉम्बिनेशन याद है, क्रॉसिंग ओवर, जिसमें दो क्रोमोसोम्स क्रॉस ओवर करते थे. ठीक है, तो लेट से हमने ये वाई एक्सचेंज कर दिया. ठीक है, तो यहाँ पे F1 में हमारे पास क्या बन जाएगा? F1 में आप चेंज नहीं करोगे, लेकिन रफ में आप लिख सकते हो, यहाँ पे अलग से लिख सकते हो. F1 में आप चेंज नहीं करना, F1 तो ऐसा ही बनेगा क्योंकि हमारे पेरेंट्स ऐसे थे. ठीक है, F1 का जो एक
हाइपोथेटिकल सा व्यू है वो क्या आ गया हमारे पास कि अगर यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन हो जाती है तो दिस विल बी हैविंग y प्लस एंड w एंड द अनदर इज गोइंग टू हैव y एज नॉर्मल विद w प्लस. ये हो गया रिकॉम्बिनेशन जिसके चांसेस सिर्फ 1.3% है. ठीक है, तो रिकॉम्बिनेंट्स यहाँ पे बनाएंगे आप. यू कैन कंप्लीट दिस, योर पीरियड इज ओवर. यू कैन कंप्लीट दिस एंड वी विल कंटिन्यू विद इट. ओके, वी विल कंटिन्यू विद द क्रॉस b. आई गेस यू कैन कंप्लीट दिस नाउ. yw विद दिस, दिस इज द yw सेम एंड द दिस. पहला कॉम्बिनेशन इन दोनों का होगा, सेकेंड कॉम्बिनेशन इनका, थर्ड यहाँ, फोर्थ यहाँ. ठीक है, so these are the four possible pairs, right? So you will be completing this as a whole. Okay, so with this your this first cross that is showing the linkage, ठीक है, for the genes which are very nearly there. ठीक है, second cross will be doing tomorrow where the genes are located far away from one another, and then this will be a number account of the recombination percentage possibility will be more. ठीक है, फिर वो पॉसिबिलिटी थोड़ी ज्यादा हो जाएगी. ठीक है, 30s में आ जाएगी. वी विल डू इट टुमारो, सो यू कैन कंप्लीट इट, राइट? एनी डिफिकल्टी इफ यू हैव यू कैन जस्ट डिस्कस विद मी टुमारो, और यू कैन जस्ट आस्क मी नाउ ऑल्सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन.